हेलो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी है क्रंची टोस्ट। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए बोल लें, उसमें एक चॉप्ड अनियन ऐड करें, 1 चॉप्ड टमाटोज़ ऐड करें, 1 टीस्पून सॉल्ट ऐड करें, रेड चिली पाउडर ऐड करें, कोरिएंडर लीव्स ऐड करें, एक एग ले लें, उसे अच्छे से बीट कर लें। अब इसे मिक्सचर में ऐड कर दें। और अच्छे से मिक्स कर लें। अब हमारा मिक्सचर तैयार है। ब्रेड के पीसेस कर लें। अब ब्रेड के पीसेस पे इस मिक्सचर को अप्लाई कर दें। इसी तरह हम सारे ब्रेड के पीसेस पे इस मिक्सचर को अप्लाई कर देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे सारे ब्रेड के पीसेस रेडी हैं। इसे अब हम सैंडविच मेकर में बेक कर लेते हैं ताकि ये क्रिस्पी हो जाए। ये हमारा तैयार हो गया। अब इसे थोड़ा सेव स्प्रिंकल करके सर्व करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।